लग रहा है ये भूत या कंकाल कहाँ से आ गए। ये कंकाल हमें खा जाएंगे। इन कंकाल से बचाओ टुनी, टुनिया हमें बचाओ, वरना कंकाल हमें निगल जाएंगे, कब्र को लेके जाएंगे। फिक्र मत करो मेरे दोस्त, मैं अभी इनको सबक सिखाती हूँ। अब मजा आया? थैंक यू, मैं बचाऊंगा तुम्हें।